वेलकम, यू आर वॉचिंग नाउ स्ट्रीमिंग ऑन याहू इंडिया। मैं हूं आपकी हमसफर आपके साथ रुमाना, और आपके भरपूर मनोरंजन के लिए रोमांस, ड्रामा, एक्शन, थ्रिलर, हर तरह की कहानियां हम चुन के लाए हैं। व्हाट विल बी योर पिक फ्रॉम आवर बिंज लिस्ट? टेक अ लुक एंड डिसाइड। जोहर्स अजीब दास्तान्स, बोस्ट ऑफ एन ऑनसेंबल कास्ट, चार अलग कहानियाँ, रिश्ते और उनकी अलग अलग उलझने, क्या सही और क्या गलत, फोर डायरेक्टर्स, फोर डिफरेंट स्टोरीज एंड सम वेरी टैलेंटेड एक्टर्स कम टुगेदर फॉर दिस फिल्म दैट स्ट्रीम्स ऑन नेटफ्लिक्स फ्रॉम अप्रैल 16। आप किसको दिखा रहे हैं? आप किसको दिखा रहे हैं? अजीब दास्तान। रात बाकी है ऑन Z5 इज अ थ्रिलर दैट स्ट्रीम्स फ्रॉम अप्रैल 16। टू एक्स लवर्स मीट अंडर स्ट्रेंज सर्कमस्टेंसेस आफ्टर 12 इयर्स। देयर हैज बीन अ मर्डर and obviously one of them is a suspect. क्या है सच्चाई और किसने की है हत्या? कहानी तैयार है। एक आदमी मर्डर कर सकता है। दिल्ली का सेक्टर। ये प्यार था या तरक? Inspired by gangster Abu Salim's life, मैं हीरो बोल रहा हूँ, will be available on Alt Balaji from April 20th. ये उन दिनों की कहानी है जब मुंबई बॉम्बे हुआ करता था और सब अंडरवर्ल्ड से डरते थे। कैसे बने नवाब डॉन और क्या है उनकी इश्क की कहानी? लैला, बॉलीवुड की नई स्टार। मुझे अपना बनाना इतनी छोटी बात नहीं, और जो आसानी से मुझे मिल जाए उसका मुझे शौक नहीं। काठमांडू कनेक्शन विल बी अवेलेबल ऑन सोनी लिव फ्रॉम अप्रैल 23rd। दिस वेब सीरीज रिविजिट्स द मुंबई ब्लास्ट दैट जोल्टेड द सिटी इन 1993। तीन अलग हादसे लेकिन एक कॉमन कनेक्शन। हिंदुस्तान में हुए ब्लास्ट, लेकिन प्लानिंग चल रही थी बॉर्डर के उस पार। बॉम्बे ब्लास्ट तो कस्टम वाले घर का मर्डर करने वाले और अरुणा को किडनैप करने वाले यही लोग हैं। क्या आप हमें बताना चाहेंगे कि कौन है इसके पीछे? आज हमारे साथ है एक खास मेहमान। प्लीज वेलकम चंदन रॉय सान्याल। ही प्लेज डॉनो का डॉन इन मैं हीरो बोल रहा हूँ। The year started with a nomination for you, and now there's such a lot of positive buzz on the new show that is coming. So would you say that the OTT platform is more rewarding? Yes, definitely. It's more rewarding. It's more, there are more challenges to, there are different kind of roles, different kind of scripts. I think it's a very exciting space to be in right now. And now since it's been a year, we have been under lockdown, and I think we might go for another lockdown in Bombay. Mumbai, this is what we have. People are watching all the time, so yeah, this is the one. So one of your most talked about roles still remains a Mikhail from Kamine. 12 years down the line, if you had to do anything different, what would that be? If I had to do anything different, I think I wish I had stayed back. Sometimes I feel that what if I had stayed back in England doing theater? What would have happened? Because films were never on my agenda, and Kamine happened, so, and then Kamine became like a thing. So I came back and became a part of this cinema thing. But yeah, one thing I would have liked to change is probably if I could do more theater in England.
I was speaking to Abhishek Banerjee recently, and he was speaking about how you both share a special bond. And very few people actually know that you kind of started your career at the same time with a bit role in Rang De Basanti. So tell us a little bit about that journey, your journey as an actor. Actor, just generally or with something to do with Rang De Basanti? You know, like when you started with a bit role in Rang De Basanti and now I finished my college and then during that time I met Abhishek. Both of us were in Delhi. He was in Kirodimal. I was in Kirodimal for a while. And then I went to some other college, Zakir Hussain College. I was doing theater that time. And I came to Bombay and I was doing theater also. I was working with Alec Padamsi, Kausar Thakur Padamsi, his son. And during that time, I lived in Mira Road with a bunch of boys, 4 or 5 of us. So I had to travel every day by train to Church Gate, sometimes with ticket, sometimes without ticket, trying to try to hide, go under the nose of a ticket checker. These sab karte hue pahunchta tha. Aur haan, wohi jaisa hota hai. Then I was selling newspapers, then I was selling cooking oil. Then I was doing all kind of stuff, selling this kind, this and that. And doing backstage work, like production work, like a runner. I used to go to Muhammad Ali Jinnah Road and Muhammad Ali Road and from there get someone for plays, put it up, or stay on the top of the stage, on the aisle, hang things, pack it in the end, send it back. So my days used to be like that, like really long days, no money. And a lot of theater. And then I sort of, then I was doing my own. So I was doing actually a lot of theater. I won't say I was very flourished, but I was very happy. I was doing what I wanted to do. There was no money at all. I had to save some money to even watch a. Luckily, ticket costs were really low. 40 rupees ka ticket mil jata tha. This is 2003-04. Yeah. And. So life was easy actually. I used to live for 2,000 bucks a month. 500 rupees kiraya hota tha, 200-300 rupees cigarette, cinema, ye sab cheeze. Phir, main abhi ye jo ghar aap dekh rahi hai, mera apna ghar hai. Ab jaake bana hai ye. Lekin isse jab main Bombay aaya tha, to mere paas sirf ek bag tha, jisme kuch kapde the. Kuch 2-4 jeans the, 4 t-shirt thi. Aur almari jo hai, hum 5 logon mein bata hua tha. जब आपकी एक अलमारी होती है ना, उसमें खाने होते हैं, सबके एक एक खाना था. तो आप सोचिए, गोदरेज की अलमारी में 5 खाने हैं, तो एक आदमी के हिस्से में कितनी जगह हो. तो मेरी जिंदगी उतनी ही जगह की थी, उस एक खाने की जगह. उतने ही मेरे कपड़े भी थे उसमें, मैं वो पैंट के बीच में जो 2-4 रुपए वो छुपा, वो मेरा लॉकर भी होता था, उसमें छुपाना भी होता था. गर्लफ्रेंड की तस्वीर भी होती थी. उस टाइम पे तो कुछ फोन वोन था नहीं, तो गर्लफ्रेंड का ब्लैक एंड व्हाइट पिक्चर, पीछे आई लव यू भी लिखा होता था, वो भी पैंट के नीचे छुपा के रखते थे. और अगर कोई ओल्ड मॉन्क या क्वार्टर लेके आए, अगर वो बच गई तो वो भी कहीं दूसरे पॉकेट में छुपाए. तो वो एक जो पूरा खाना था ना, उसमें सब कुछ था. तो वो मेरी जिंदगी थी. अब तो खैर, अब इतने बड़े घर में अकेले रह रहा हूँ, बट इट वॉज फन. सो लाइक इट वॉज लॉट ऑफ फन, लाइक डूइंग द राइट थिंग, दो इट सीम्ड वाज क्वाइट अ डार्क टनल. सामने को दिख नहीं रहा था कि आगे होने क्या वाला है, लेकिन मजे बहुत आ रहे थे. ऐसा नाटक खूब किया मैंने, खूब नाटक, खूब एक्टिंग की, अनेक बहुत लोगों के साथ मिला, घुमा फिरा. It sounds like, you know, you had a good time, you know, doing what you were doing, even though the money was less. But, you know, in those years, what would you say was aapki jo journey hai, usme sabse difficult kaun sa part tha? Kabhi laga ki na ho paega, you know, maybe I won't be able to make it. What was the most difficult part? सबसे मुश्किल होता था, आई थिंक मतलब थोड़े बहुत पैसे होते थे. थोड़ा पैसे बिल्कुल नहीं थे. मतलब कई बार तो मुझे एक ऑडिशन दूसरे ऑडिशन पैदल में भाग के जाना पड़ता था. या कई बार मुझे मीरा रोड से अगर समझ लीजिए अंधेरी आना है, या मलाड में जब शिफ्ट हुआ, कई बार मतलब पूरा महीना इसी दिमाग में यही चलता रहता था कि मैं 500 रुपये कहाँ से दूंगा ये किराए के. वही दिमाग में घूमते रहता था.
और कभी किसी से 50 रुपये 100 रुपये ले लिए, फिर ऐसे करके फिर तो वो बड़ी सबसे बड़ी चिंता थी कि किराया और बस का किराया ये सब कहाँ से आएगा। ट्रेन में तो फिर भी चलो विदाउट टिकट आप इधर उधर मतलब बहुत सारे लोगों में छुप जाओगे, लेकिन बस में क्या हो आके पहले कान के किसी से बजा जाता है। तो तब वो एक बड़ा बड़ी चिंता थी बस का किराया, क्योंकि कपड़े आपको पहनने हैं, हालांकि ज्यादा कपड़े थे नहीं, लेकिन वही जो ऑडिशन के 2 शर्ट इस्त्री करके पहन के जाना सुबह, फारूक शेख की तरह भी दिखना भी एकदम फर्स्ट क्लास, लेकिन कपड़े अब वो आप चढ़ गए ट्रेन में और पसीने से तरबतर हो गए, फिर कहीं आप रेस्टोरेंट में जाके थोड़ा मुंह धो रहे हैं। मजे थे, मजे आते थे, लेकिन वो थोड़े पैसे होते ना तो ऑटो वोटो की किराया जगह मिल जाता तो थोड़े लाइफ आसान हो जाती। क्योंकि मुझे याद है एक बार नया साल था तो मेरे पास पैसे नहीं थे, तो 31 दिसंबर की रात थी और मैं अंधेरी था और मलाड पे, तो मेरे पेजर उस पर मेरे पास पेजर था, तो पेजर पे मेरा जो रूममेट था उसका मैसेज आया कि कॉल करके, मैंने यार अब 1 रुपये कॉल करो और जल्दी जल्दी बात करनी होती थी, 1 रुपये ही मतलब जितना आपको एकदम कंसाइज मतलब डिक्शनरी की तरह बात करनी, भाई ये है ऐसा वैसा और आपको दिख रहा है कि अब 49 सेकेंड्स हो गए हैं, इसमें आपको ख़त्म करना है मिस कॉल देके। तो मैंने फ़ोन किया तो बोल रहा है यार भाई तू कितने पैसे तेरे पास, मैंने मेरे पास है कुछ 7-8 रुपये पॉकेट में, तो बोल रहा है यार बस मत ले पैदल आ जा, घर में चावल नहीं है। तो फिर मैं पैदल आया, हम लोग पावर चावल लेके आए, अरे 20-30 रुपये किलो चावल था, चावल लेके आए, थोड़े आलू उबाले, कुछ कुछ उसमें मिला मुलू के कुछ खा गए। तो एडवेंचर था, लेकिन आई विश थोड़े से पैसे होते ना ये सब ना करना पड़ता। तो इतनी तकलीफों के बावजूद व्हाट वाज द वन रीजन दैट मेड यू स्टिक टू दिस प्रोफेशन? आई ऑलवेज थॉट दैट आई एम वेरी गुड, आई ऑलवेज बिलीव दैट आई, एंड यू बीन प्रूव्ड राइट। Yeah, because I there's a long way to go actually. I still believe that what I have done is very, it's like a, just off the surface, I'm scratching off the surface actually. Because I gave a lot of time and energy and effort to learn the craft with different directors, reading, watching. So I always believed ki main achha hun aur hona chahiye, kuch hona chahiye. कई बार ऑब्वियसली लगता है कि लगता था, अभी भी कई बार ऐसे लगता है कि यार मजे नहीं आ रहे हैं क्या करें, कई बार ऐसे दिन आते हैं अभी भी घर में बैठे बैठे, कुछ लॉकडाउन में तो और दिमाग खुराफाती चलता रहता है कि यार सो नहीं रहा है, मजे नहीं आ रहे, कुछ शोर शराबा चाहिए आसपास, तो लगता था कभी कभी, लेकिन वो वैसे ही अगले दिन सुबह हैंगओवर की तरह गायब हो जाता था। Please complete what you were saying. I still believe that I have yet to do a lot more and do a lot of stuff, because maine jo 10 saal mein filming ki hai na usme mere bahut chote chote role rahe hain. Actually ashram ka jo mera role hai ab tak ka sabse lamba role raha hai, jahan pe main screen pe shayad 1 ghanta dikhaunga. Generally main jitni filmein ki hain 15 मिनट 10 मिनट 6 मिनट 8 मिनट इस तरह की रोल किए मैंने, उसमें जितना मौका मिला जितना कर पाया किया, और जो फिल्में मैंने की जिसमें बहुत लंबा रोल था वो किसी ने देखा नहीं या फिल्म रिलीज ही नहीं हुई, तो या बट या अब आई थिंक अब शुरू होगा, अब गेम ऑन होगा। Recently I was reading an interview of you and you had mentioned the importance of physical and mental health, and abhi aap bol bhi rahe the ki you know lockdown ke time khurafati dimag mein chalta rehta. I think all of us have been through that stage where mentally we feel very bogged down, you know, especially during a lockdown when the interactions are limited, office jana nahi ho raha hai, ghar se kaam kar rahe hain. आपको लगता है कि इंडिया में इज देयर इनफ कॉन्वर्सेशन ऑन मेंटल हेल्थ? नो, आई थिंक नहीं है, क्योंकि एक तो मेंटल हेल्थ जो है मुझे लगता है इट्स काफी लोग लगता है कि इट्स एन अपर क्लास थिंग, कि व्हिच इज कंप्लीटली अनट्रू। हाँ, कि मतलब कोई अमीर है तो या उसको मतलब और चिंताएं नहीं है इसलिए चिंता है कि वो डिप्रेशन हो गया है या
लेकिन आई थिंक किसी को भी हो सकता है. आई एम नॉट श्योर. जब मैं व्हेन आई वाज ग्रोइंग अप प्रॉब्लम माय मॉम वुड हैव बीन डिप्रेस्ड एट टाइम्स, माय फादर वुड हैव बीन डिप्रेस्ड. कई बार लगता था ना कि मैं लुक एट योर पेरेंट्स एंड यू फील दैट यू नो दे आर नॉट द सेम फॉर फ्यू डेज. दे फील देयर हैव बीन मूड स्विंग्स एंड दे डू मे बी बिकॉज दे आल्सो वर्क रियली हार्ड टू मेक एंड्स मीट. तो आई एम श्योर दे आल्सो वेंट टू देयर थिंग्स बट नोबडी आई मीन उस जमाने में तो कुछ पता भी नहीं था कि मेंटल हेल्थ क्या होता होगा. अब शायद लास्ट ईयर एक एटलीस्ट आई थिंक एक शुरू हुआ है डिबेट कि लोग बात कर रहे हैं मेंटल हेल्थ की. क्योंकि मेंटल हेल्थ ऐसा नहीं है कि जो आदमी अकेले रहता है जो जिसके पास कुछ नहीं है या उसी के साथ ऐसा हो सकता है या किसी के साथ आप एक भरी महफिल में बैठे हैं और आपकी शायद सब कुछ सही जा रहा है. आपकी परसों शादी हुई है, कल बच्चा होने वाला है और आपको सही नहीं लग रहा है कुछ लाइफ में. तो आई थिंक इट्स इतना इम्पोर्टेंस मिल नहीं रहा है, मिलना चाहिए. मतलब दूसरी चीज़ों में लोग उलझ जा रहे हैं तो एक्चुअली इसकी बात ज़्यादा हो नहीं पा रही और होनी चाहिए बात. किसी को भी हो सकता है ये. मतलब इट्स लाइक बुखार की तरह है, कोई बीमार पड़ सकता है, आप पता भी नहीं चलता. बेसिकली पता नहीं चलता आपको कि क्या हो रहा है आपके साथ. आई थिंक अवेयरनेस होनी चाहिए थी. और आपको क्या लगता है कि वो कौन सा यू नो व्हाट इज द फर्स्ट स्टेप टुवर्ड्स क्रिएटिंग दैट काइंड ऑफ अवेयरनेस एंड टू यू नो मेक दिस अ ओपन कॉन्वर्सेशन टू बी एबल टू से कि या आई एम इन थेरेपी और आई एम डिप्रेस्ड. मतलब देयर इतना स्टिग्मा अटैच रहा है इससे यू नो लाइक किसी को भी अरे तुम तो ठीक ही लगते हो, तुम क्यों डिप्रेस्ड हो गए. I mean that entire, you know, outlook basically, where people think yeah. that there is really no, I mean, as if it's an intentional decision to be depressed yeah. or not depressed. I think there should be campaigns run from the top by the government, by the government machinery and everybody. कि मतलब ये जो आपने कहा ना कि अरे यार तुम क्यों depressed, तुमको क्या किस बात का depression है, इतना अच्छी salary मिल रही है, खूबसूरत बीवी है, ये है वो है, तुम्हारा मकान है, बच्चे हैं, स्कूल जा रहे हैं, तुमको क्या प्रॉब्लम है यार. तो ये जो एक ये चीज आई थिंक स्टार्ट्स फ्रॉम दिस रूट कि यार सब कुछ तो है तुम्हारे, तुम थोड़ा डिप्रेस तो होता है. जो देखो ना इसको देखो, वो जो रोज तुम्हारा यहाँ कूड़ा सब उठाने आता है या जो तुमको दूध डिलीवर कर रहा है, उसको तो कुछ नहीं, उसको बनता है डिप्रेस होना, तुम क्यों डिप्रेस हो. लेकिन आई थिंक इट्स इज दिस रिलेटिव थिंग इज वॉट इज needs to be talked about. It can happen to anyone, anytime, anywhere, you know. And there is a cure for it. And one should take it as seriously as a zukam. Coming back to the OTT space, Chandan, there is a lot of conversation around the content that goes on in OTT space. You know, there is a conversation saying a lot of the content is adult, indecent, risky to say, you know, and there's a need for censorship. What is your take on that? I think when I switch on my Netflix or Amazon or whatever app I'm watching, it has the options of locking it. It has the option of who wants to watch, who's watching it. You can control it, you know. It's as easy as that where I was reading something where there was an article where Italy has actually taken off this whole thing about censorship, where there would be government cannot come in between the audience and the filmmaker. That's what happened in Italy, apparently. Now there is another way of looking at it, like when films are made in places like Iran. Still such beautiful cinema is made without any nudity, without any profanity, without anything, but they make the most powerful cinema apparently in the world, right? But I think what we need is that this people need, I mean, they need to be let be to make what they want to make. And then there are, I mean, it's a digital era. It's not like you have to go to cinema and मुझे बताया बचपन में हम लोग सब एडल्ट फिल्म में जब देखने जाते थे स्कूल में छुप छुप के, तो कितने मतलब पसीने निकल जाते थे, कोई पकड़ ना ले कि बैंडिट क्वीन देखने जा रहे हैं स्कूल से भाग के, क्या होगा. अभी तो ऐसा है नहीं. अभी तो मैं जितने अपने मेरे स्कूल के फ्रेंड हैं जिनके बच्चे बड़े हो रहे हैं, उनको तो टीवी देखने तक की उनकी इजाजत नहीं है, यू नो.
And I think it should start from a home, one home in itself. मतलब मेरे घर पे मेरे माँ बाप ने जो सिखाया वही मैं सीखूंगा. मतलब अब पूरा ब्लैंकेट कंटेंट हटा देना, बंद कर देना, उससे मुझे लगता नहीं कोई फायदा होगा, क्योंकि एक तो हम पूरी दुनिया से कम्पीट कर रहे हैं. आज जो कल जो फिल्म अमेरिका में रिलीज हो रही है वो आप यहाँ बैठ के अंधेरी में देख रहे हैं, तो अंधेरी में जो फिल्म बन रही है वो अमेरिका में देखेगा तो वो भी एक परसेप्शन होता है कि हमारे देश में लोग हम लोग क्या बना रहे हैं. आई थिंक ये छोड़ देना चाहिए. And people should also be given chance to debate and protest about it or not. So there's a school of thought that, you know, a lot of directors, because there's no censorship on OTT platforms, just include sex scenes for, you know, titillation or awe, shock and awe. Would you agree to that? Do you agree to that I don't agree. I don't agree to the fact that you need sex all the time. I mean, it's overrated. You don't need sexual scenes and nudity to, because there is an aesthetic attached to it. You know, there is. When I am asked to do a film, a scene where I have to be with a woman in a bed without my clothes on, I actually have to think a lot. You know, it's like you're crossing personal spaces, private spaces. So. वो तो मैं तो उसके भी सख्त खिलाफ, उस कतई मैं उसके खिलाफ नहीं बोलूंगा. आई एम नॉट इन फेवर ऑफ पीपल जस्ट यूज सेक्स फॉर टिटिलेशन. एंड जहाँ जरूरत है, मुझे लगता है कि लोग गालियाँ भी ऐसे देते रहते हैं कि मतलब बहुत गालियाँ दे रहे हैं या बहुत सेक्स हो रहा है, मतलब वो उसकी वजह से भी शायद लोगों को लग रहा है कि यार ये बंद करो. तो आई थिंक थोड़ा एक ऑप्टिमम होना चाहिए. मतलब एक फिल्म मेकर को अपनी कॉन्शियस को सोच के बनाना चाहिए कि यार, मैं इसलिए नहीं कह रहा हूँ कि बच्चे देखेंगे या वो देखेंगे, नॉट इन टर्म्स ऑफ मोरालिटी, बट आई एम सेइंग इन टर्म्स ऑफ बी रिस्पॉन्सिबल ऑफ, बिकॉज व्हाट यू मेक इज सम एट द एंड ऑफ समबडी इज कंज्यूमिंग. तो मुझे लगता है कि ये नहीं होना चाहिए. मतलब आप उसका गलत फायदा ना उठाएं ओटीटी का या इस जो आपको फ्रीडम दी जा रही. So finally, Chandan, you played Mikhail in Kamine, which was like, you know, the villain, and sab log ne itna sarahaya tha us role ko. Bangla cinema mein aapne romantic hero bhi play kiya hai. There have been these remarkable bit roles that you have done. They might be small in size, but you know, you have made an impression. Aur abhi aap fir se villain play kar rahe hain, antagonist play kar rahe hain. So what kind of roles excite you the most? Actually, I love doing comedy. Okay. I haven't done comedy much in my life. Because I think somehow either I get a very serious Buddhadev Das Gupta kind of a film, or I'm a very bad guy. So like I want to try a lot of comedy and some romance. These two things I think I have not tried much. So these two are something I would like to do. Comedy and romance. अच्छा कुछ बताइए आपके रोमांस के किस्से, जब आप बोल ही रहे इतने रोमांटिक आदमी है तो कुछ सुना दीजिए, एक ऐसा कुछ रिमार्केबल सा किस्सा. किस्सा देखिए क्या है कि एक बार मैं बहुत साल पहले मैं हिमाचल में था, सर्दियां थी और मैं एक ब्रिटिश दोस्त है ग्रेहम करके, हम लोग घूमने गए थे, हाइक पे गए थे ऐसे, वी वेंट बैकपैकिंग. तो उस जमाने में एक लड़की थी जिससे मुझे बहुत जोरों से इश्क हो गया था. तो मैं उस टाइम पे, तो क्या था, ईमेल करने के लिए आपको कैफे जाना पड़ता था और 60 रुपया देने पड़ते थे एक घंटे के. हाँ वो ऐसा वाला था. तो घूमते घुमाते धर्मशाला में मेरे को एक दिख गया, मैक्लोडगंज में था मैं, मैक्लोडगंज में एक वो दिख गया. और टैक्स भी, मतलब उसमें क्या होता था कि आप टैक्स के 4 रुपये लग रहे हैं, 3 रुपये लग रहे हैं, तो आपने दिन में या 2 दिन में एक ही टैक्स भेजा. उसमें आपको वर्ड काउंट देख के ट्विटर की तरह कि भैया इतना ही, एक एक्स्ट्रा भी नहीं, तो आपको बड़ा सोच के विचार के वो मैसेज भेज दिया आपने लड़की को. अब वो आपको पता ही नहीं उसने क्या प्रभाव क्या हुआ, लड़की ने पढ़ा, डिलीवर तो हो चुका है कि नहीं हुआ. इमोजीज भी नहीं थे. हाँ जवाब, इमोजीज भी नहीं थे, जवाब भी नहीं आ रहा है. कुछ बार बार अपना बेवा मैसेज आप पढ़ रहे हैं कि यार मैंने कुछ गलत तो नहीं कहा, एक बार सेंटेंस देख लूँ क्या है, ठीक है ये सब कर रहा हूँ मैं, 2-3 दिन से परेशान भी हो रहा हूँ. मैंने बोला यार ग्रह मैं जा रहा हूँ. बोला कहाँ जा रहा है? मैं बैंगलोर जा रहा हूँ. तो मैंने वहाँ पे बैठे बैठे टिकट बुक कर दी और मैं पहुँच गया
बैंगलोर उस दिन रात को हमारे घंटी बजाई तो वो खड़ी हुई सामने. ऐसी चीजें की मैंने. और फिर ऑलमोस्ट आई मिस माई फ्लाइट टू ऑस्ट्रेलिया बिकॉज ऑफ दैट बिकॉज मैंने जो फ्लाइट बुक किया था रिटर्न फ्लाइट वो 0900 आवर्स की जगह 0200 आवर्स का हो गया. रात के 9 बज गए थे तो मेरी ऑस्ट्रेलिया की फ्लाइट उड़ने वाली थी सुबह. तो ये सब बहुत हंगामे हुए लाइफ में मेरे. बहुत कुछ किया है ऐसे. एक किस्सा ऐसे बहुत किस्से मेरे लाइफ. I hope we get a chance to speak in detail again. जब आप कोई romantic role करेंगे तो आपके romances के हम लोग और चर्चे करेंगे. But I really want to thank you for your time, Chandan. काफी मसालेदार कहानियां हैं हमारे इस एपिसोड पे. इस वीडियो पे लाइक शेयर और कमेंट करना मत भूलिए. और हमें ये भी जरूर बताएं कि आपको कौन से films or shows अच्छे लगे. I'll be back with more entertainment very soon. Alvida.